Hello everyone, today we are going to start our new poem The Brook by Lord Alfred Tennyson. Brook means a stream or a river. Our poet Lord Alfred Tennyson was born in Lincolnshire, England. He is one of the most popular English poets. His poems have a musical quality because of his effective use of sound words. He was born on 6 August 1809 and died on 6 October 1892. Summary of our poem The Brook. This is a poem that traces the life of a brook or a small stream as it emerges from the mountain top and flows down the hills and across valleys to empty into the river. On a deeper level, the poet uses the brook to draw a parallel with the life of man. Like the brook, man is energetic, lively, and moves swiftly when he is young, but slows down later on in life, just like the brook does before it empties into the river. By the use of words like chatter, babble, sharps, and trebles, the poet describes the energetic movement of the brook in the initial stages, which changes to the usage of words like steal, slide, gloom, glide, murmur, and loiter to express the slower movement towards the end of its journey. As it slows down, it also deposits the shingle, sand, and silt that it has brought down from the mountain and hills during its journey. It passes through different landforms, through forests and past fields that are either fertile or fallow. It also passes by grassy lawns and flower-filled gardens with forget-me-nots and hazel trees. It does not follow a straight path but meanders on around rocks and boulders without letting anything stop its path. Similarly, a man also is faced with many challenges in life and has to go on regardless finding new paths. The picture of the brook comes alive with the mention of the fishes like trout and grayling that swim in it and the reflection of the sunbeam dancing on its waves. Through this poem, the poet points to the eternal nature of the brook that outlives man. Many men are born and die, but the brook never ceases to exist. It continues to flow from its source to the river eternally. Now starts our poem. First of all, I want to tell you that in this poem, the poet has used the figures of speech like personification, alliteration, refrain, and onomatopoeia. Okay, personification. ये poem जो है this poem is in first person. The brook is talking itself. ठीक है, तो his जब भी हम किसी नॉन लिविंग थिंग को लिविंग थिंग के फीचर्स दे देते हैं दैट इज कॉल्ड पर्सोनिफिकेशन. और अलिट्रेशन जब एक सेंटेंस में एक ही लेटर के वर्ड्स आते हैं दैट इज अलिट्रेशन. देन ओनोमोटोपिया साउंड की जो वर्ड्स यूज करते हैं दैट इज कॉल्ड ओनोमोटोपिया. एंड देन रेफ्रेन इज रेपिटिशन. जैसे इस पोइम में ये दो लाइंस जो है फॉर मैन में कम एंड मैन में गो बट आई गो ऑन फॉर एवर. These sentences have been used 4 times. Okay, now starts our poem. I come from haunts of coot and hern, I make a sudden sally and sparkle out among the fern to bicker down a valley. The speaker of the poem, who is the speaker of the poem? The speaker of the poem is the brook itself. Explains that it started out in a body of water where birds called coot and heron often gather. Heron often gather. Suddenly the brook rushes forward. The sunlight glitters on the water as the brook weaves through the greenery that grows beside the stream bank. The brook then flows gently into a valley. Brook क्या कहता है? I come from haunts of coot and hern. Haunts are dwelling places of coot and hern. Coot and hern are water birds and dwelling places जहाँ वो रहते हैं. That they are water birds and they live in water. I make a sudden sally means it is the starting point, means mountain top.
से स्टार्ट होता है ब्रुक, एंड आई मेक अ सडन सैली, सैली मीन्स रश, मीन्स स्टार्ट मतलब तेजी से चलना, तो बहुत तेज हो जाता है क्योंकि ऊंचाई से नीचे गिरता है ये। एंड स्पार्कल आउट अमंग द फर्न, स्पार्कल मीन्स शाइन करना, अमंग द फर्न, फर्न क्या है, जो प्लांट्स लग जाते हैं बैंक्स पे, स्ट्रीम के किनारों पे, फ्लावरलेस प्लांट्स। टू बिक्कर डाउन अ वैली, बिक्कर मीन्स आवाज करना, जैसे लड़ते हैं ना उसकी आवाज आती है, ऐसे ही पानी के चलने की, जब तेजी से पानी चलता है तो उसकी आवाज आती है, तो वो धीरे धीरे वैली में आ जाता है पानी ऊपर से तेजी से गिरते हुए नीचे। By 30 hills I hurry down or slip between the ridges. By 20 thops a little town and half a hundred bridges. Now he says that gaining momentum, जब वो momentum gain कर लेता है, मतलब तेजी गेन कर लेता है, तेजी आ जाती है उसमें। द ब्रुक टम्बल्स डाउन मैनी हिल्स, बहुत सारी हिल्स से नीचे आता है वो, एंड सीप्स थ्रू नैरो crevices on some of the hillsides. तो छोटे छोटे जो क्रैक्स होते हैं वहां से भी निकलता है वो, गुजरता है वो झरना। एंड अलॉन्ग द वे द ब्रुक पासेस सेवरल विलेजेस, बहुत सारे गांवों को क्रॉस करता है वो। 20 थॉप्स, थॉप्स मीन्स विलेजेस, 20 गांव, मतलब बहुत सारे गांव से गुजरता हुआ वो निकलता है। एंड अ स्मॉल टाउन, और एक छोटे से टाउन से। एंड फ्लोज अंडरनीथ लॉट्स ऑफ ब्रिजेस, और बहुत सारे ब्रिजेस से गुजरता है वो झरना। थर्ड स्टांजा, टिल पास्ड बाय फिलिप्स फार्म आई फ्लो टू ज्वाइन द ब्रिमिंग रिवर, फॉर मैन मे कम एंड मैन मे गो बट आई गो ऑन फॉर एवर। फाइनली द ब्रुक ग्लाइड्स पास्ट अ फार्म दैट बिलोंग्स टू अ मैन नेम्ड फिलिप। कहाँ से गुजरता है, एक फार्म से, एक खेत से, यू कैन से, जहां जो किसका है, फिलिप का, एक इंसान का है जिसका नाम क्या है, फिलिप। द ब्रुक इज ऑन इट्स वे टू बी एब्जॉर्ब बाय द रिवर। कहाँ जाएगा, कहाँ जाना है उसको, ब्रुक को पहुंचना कहाँ है, रिवर में एब्जॉर्ब हो जाना है। विच इज ऑलरेडी ह्यूज एंड ओवरफ्लोइंग, जो कि पहले से ही बहुत बड़ी है और ओवरफ्लोइंग है, फुल टू द ब्रिम है। The brook claims that while humans live short, impermanent lives, the brook itself will always endure. He says that human life is impermanent, that they are born to die, but the brook will always carry on. Endure means carry on. Means कि nature जो है वो क्या है, perennial है, और human life क्या है, impermanent. ठीक है। I chatter over stony ways in little sharps, and I bubble into adding bays. I babble on the pebbles. Picking its journey back up, the brook rushes over stone paths and streets, sounding like music as it flows over the rocks. तो इस अपनी जर्नी कंटिन्यू करते हुए जो ब्रुक है वो कहाँ से गुजरता है, स्टोन पाथ से, पत्थर के रास्तों से, गलियों में से, म्यूजिक रॉक्स में से, रॉक से जब मतलब जब गुजरता है तो आवाज आती है जो, दैट इज लाइक अ म्यूजिक। द ब्रुक पूल्स इनटू बेज फिल्ड विद चर्निंग वाटर। तो ब्रुक कहाँ पहुंचता है, जहाँ पे वर्लपूल्स हैं, बे में, खाड़ी में, जहाँ पे वर्लपूल्स होते हैं, चर्निंग वाटर वर्लपूल्स। एंड देन tumbles over small stones that line the shore or are at the bottom of the bay। या फिर आसपास जो बिखरे हुए स्टोन्स होते हैं वहां इकट्ठा हो जाता है पानी, या फिर बे के बॉटम पे जो किनारे पे, या फिर उसके बॉटम पे जो पेबल्स हैं, स्टोन्स हैं, उनमें इकट्ठा हो जाता है पानी। ठीक है। With many a curve my bank I fret, by many a field and fallow, and many a fairy foreland set with willow weed and mallow. The brook curves around the stream bank and passes many meadows and plots of farmland, both in use and left to rest as it travels through the countryside. It also flows alongside land that seems to belong to fairies, its landscape dotted with green leafy plants and delicate blossoms. तो विद मैनी अ कर्व माई बैंक आई फ्रेट, तो कहता है ब्रुक के जैसे जैसे मैं गुजरता हूँ तो मेरा जो कुछ पार्ट है, मेरी जो सिल्ट है, पेबल्स हैं, जो मिट्टी मेरे साथ आई है ऊपर से, वो रह जाती है वहाँ पे जहाँ जहाँ से मैं गुजरता हूँ।
बाय मैनी अ फील्ड एंड फैलो, और वो कहाँ कहाँ से गुजरता है, जब कंट्री लैंड से गुजरता है, गाँव से, फील्ड से, फैलो से। फैलो क्या है, वो एरिया जो उन्होंने लास्ट ईयर यूज़ किया था एग्रीकल्चर के लिए और इस बार छोड़ दिया है, अनकल्टिवेटेड लैंड है वो, ये फिर से फर्टाइल हो जाए। एंड मैनी अ फेरी फोरलैंड सेट विद विल्लो वीड एंड मेलो, और क्या कहते हैं, ऐसी जगह से गुजरता है जो क्या लगती है, एज अ इट लुक्स लाइक अ फेरी लैंड, कि इसमें छोटे छोटे वो ग्रीन प्लांट्स हैं, उनके विल्लो वीड एंड मेलो, दीज आर द काइंड्स ऑफ प्लांट्स। उन प्लांट्स के साथ ये ज़मीन जो है ऐसी लगती है जैसे फेरी लैंड हो, वहाँ से वो गुजरता है ब्रुक। आई चैटर चैटर एज आई फ्लो टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर। चैटर चैटर क्या है, साउंड है। रशिंग अलोंग द ब्रुक makes little trickling noises as it travels to the almost overflowing river. Brimming river is overflowing river. For men may come and men may go, but I go on forever. The brook reminds the listener that human life is fleeting, but the brook itself is eternal. I chatter chatter as I flow, तो कहता है जब चलता है ये ब्रुक जब चलता है तो आवाज़ आती है, ठीक है, उसके बहने की, पानी के चलने की आवाज़ आती है। टू जॉइन द ब्रिमिंग रिवर, क्यों चल रहा है ब्रुक, कहाँ जा रहा है, ओवरफ्लोइंग जो रिवर है, जो फुल ऑफ वाटर जो रिवर है, उसको ये उसी में मर्ज हो जाएगा। फॉर मैन में कम एंड मैन में गो, बट आई गो ऑन फॉर एवर। तो ब्रुक जो है हमें याद दिलाता है कि जो ह्यूमन लाइफ है दैट इज़ टू that is passing very rapidly, passing over very rapidly means ख़त्म हो रही है ये, this is mortal, human life is mortal, ठीक है। और ब्रुक जो है that is immortal, that is forever। ब्रुक कभी भी ख़त्म नहीं होता, ये क्या है, हमेशा चलता रहता है। और ह्यूमन लाइफ जो है वो इंसान आता है और ख़त्म हो जाता है, फिर से जन्म लेता है। तो ह्यूमन ब्रुक जो है वो कभी भी नहीं मरता। I wind about and in and out with here a blossom sailing. The brook meanders through the countryside. Countryside से, गांव से ये zigzag way में गुजरता है। It points out a flower drifting along with its water. Blossom flower, एक फ्लावर जो है उसको बताता है कि ये मेरी पानी में है, और क्या शो करता है, दिखाता है कि पर्टिकुलरली हार्टी ट्राउट है इसमें, देन फ्रेश वाटर फिश है कॉल्ड, इसका नाम क्या है, ग्रेलिंग। दीज फिशेज आर देयर, इट मीन्स कि वो शो करता है कि उसके वाटर में क्या है, लाइफ है। एंड हियर एंड देयर अ फोमी फ्लेक अपॉन मी एज आई ट्रेवल। ओकेशनली द ब्रुक्स वाटर बबल्स अप एंड फोम्स एज इट जर्नीज टूवर्ड द रिवर। जब ये इसकी जो जर्नी है टूवर्ड्स द रिवर, रिवर की तरफ जाते हुए, उसमें ये क्या करता है, कभी कभी बबल्स भी हो जाते हैं, जब गिरता है पानी थोड़ी ऊंचाई से तो क्या बनता है, फोम बन जाती है। विद मैनी अ सिल्वरी वाटर ब्रेक अबव द गोल्डन ग्रेवल। तो द सर्फेस ऑफ द ब्रुक समटाइम्स फॉर्म्स लिटिल वेव्स, कभी कभी वेव्स बनाता है छोटी छोटी, दैट क्रैश मेलोडिकली ऑन टॉप ऑफ द पेबल्स। जो छोटे छोटे पत्थर होते हैं उन पे टच करके वो टूट जाती हैं। एंड सैंड डाउन बिलो इन द स्ट्रीम बेड, और कहाँ बैठ जाते हैं वो पेबल्स, नीचे सी बेड पे, क्योंकि हैवी होते हैं। एंड ड्रॉ देम ऑल along and flow to join the brimming river. The vigorous brook pulls the pebbles, flower petals and fish along with it as it rushes to join up with the large river. जो ब्रुक है, कहता है कि मुझे जाने की जल्दी है, उसे जाने की जल्दी है, मिलने की उससे, रिवर से। तो वो क्या करता है, उसके साथ अपने विग्रस फ्लो, मतलब बहुत ही स्ट्रॉन्ग उसका फ्लो होता है चलने का, तो उसके साथ वो क्या क्या लेके चलता है, फ्लावर पेटल्स, पेबल्स, फिशेज, ये सब उसके साथ ही चलते हैं रिवर की तरफ। फॉर मैन में कम एंड मैन में गो, बट आई गो ऑन फॉर एवर। वो कहता है कि चाहे इंसान आता है मर जाता है, उसका मतलब इंसान जो है शॉर्ट लिव्ड है, उसकी लाइफ जो है टेम्परेरी है, वो मर जाता है। और पर जो ब्रुक है दैट इज़ फॉर एवर, दैट इज़ इमॉर्टल, वो हमेशा जिंदा रहता है, दैट इज़ एवर फ्लोइंग। आई स्टील बाय लॉन्स एंड ग्रासी प्लॉट्स, आई स्लाइड बाय हेजल कवर्स। The brook quietly creeps past meadows and fields carpeted with grass and slips through densely planted hazel trees that shade the landscape.
क्या कहता है ब्रुक के वो कहाँ से गुजरता है, मीडोज से, चारगाह जो होती है, ग्रास होती है जहाँ पे बहुत अच्छी, और ऐसे खेत से गुजरता है जो कि बहुत ही अच्छा ग्रास है जहाँ पे, और डेंसली प्लांटेड जो हेजल ट्रीज हैं उनके नीचे से गुजरता है, चुपचाप आराम से गुजर जाता है वहाँ से। आई मूव द स्वीट फॉरगेट मी नॉट्स दैट ग्रो फॉर हैप्पी लवर्स। तो द रिपलिंग वाटर नचिस वाइल्ड फ्लावर्स कॉल्ड फॉरगेट मी नॉट्स दैट ग्रो along the stream bank. The brook says that particular wild flowers are meant for people who are blissfully in love. वो कहता है उधर से गुजरता हूँ जहाँ फॉरगेट मी नॉट्स लगे होते हैं, और जो कि इसके लिए हैं, खुश लोगों के लिए हैं जो कि प्यार करते हैं एक दूसरे से, उनके लिए हैं ये वाइल्ड फ्लावर्स। वहाँ से गुजरता है ब्रुक। I slip, I slide, I gloom, I glance among my skimming swallows. The brook describes how it moves along quietly, sometimes looking dark and murky. Gloom means dark and murky, and glance means shining, sparkling. Okay. Other times the light playfully bounces off of the stream. All the while, birds called swallows barely brush the water's surface as they search for food. ब्रुक कहता है कि मैं स्लिप करता हूँ, स्लाइड करता हूँ, मतलब मैं धीरे धीरे मूव करता हूँ, चुपचाप। कभी कभी मैं सैड होता हूँ, ग्लूम मीन्स सैड, डार्क एंड मर्की। आई ग्लांस, और कभी लाइट मेरे मूविंग जो स्ट्रीम है उसके साथ खेलती है, ठीक है। तो वो क्या करता है, स्पार्कल करता है, शाइन करता है। ग्लांस मीन्स शाइन करता है। अमंग माई स्किमिंग स्वेलोज, और जो छोटे बर्ड्स होते हैं, स्वेलोज होते हैं, वो क्या करते हैं, उसको टच करते हुए जाते हैं ब्रुक को, ब्रुक के वाटर को। क्यों? क्योंकि वो ढूंढ रहे होते हैं खाना, मतलब फिशेस वगैरह, छोटे छोटे कीड़े मकोड़े वगैरह, ठीक है। I make the netted sunbeam dance against my sandy shallows. तो वो कहता है कि the sunbeam shines through the foliage. Foliage is the leaves of the plant. तो the sunlight shines through the foliage that surrounds the stream. जो कि आसपास पौधे उगे हुए हैं उनके थ्रू जब सनबीम जाती है, पत्तों के थ्रू, अगेंस्ट माई सैंडी शेलोज। और वो क्या करती है, उसके जो झरना बह रहा है उसके ऊपर उसकी लाइट पड़ती है। जब वो पत्तों के थ्रू जाती है तो वो शेडो पड़ती है उन सब की, पत्तों की, तो नेट सा बन जाता है उनका, और वो जब चलता है ब्रुक तो वो डांस करती हुई दिखाई देती है। The sunshine shines through the foliage that surrounds the stream, casting a woven pattern on the surface of the water. Reflecting on a moving surface, the sunlight looks like it is dancing playfully upon the brook's sandy shallow water. तो वो जो शेडो पड़ती है वो ऐसे लगता है कि डांस कर रही है, क्योंकि वो जो चल रहा है ना ब्रुक, इसलिए। I murmur under moon and stars in brambly wilderness. Murmur means whisper करना, मतलब बहुत धीरे धीरे बात करना। तो ब्रुक कहता है कि मैं बहुत ही कम आवाज में चलता हूँ। The water makes low quiet sounds as it travels during night time. तो वो जब रात में निकलता है बहुत धीमी धीमी आवाज आती है उसकी। Flowing past a forest filled with prickly shrubs. Brambly wilderness. Brambly क्या होता है? Prickly shrubs. Wilderness तो वो पेड़ों के बीच में से गुजरता है। तो वो कहते हैं कि मैं बहुत ही धीमी धीमी आवाज आती है उसकी, ब्रुक की, जब वो गुजरता कहाँ से है, फॉरेस्ट फिल्ड विद प्रिकली श्रब्स, कांटों भरी झाड़ियों में से गुजरते हुए उसकी। I linger by my shingly bars, I loiter round my cresses. तो the stream slows its pace when it comes to a sand bank heaped with little pebbles, and spends another unhurried moment swirling around the leafy greens
that grow in the shallow waters of the stream. तो आई लिंगर बाय माई शिंगली बार्स, शिंगली है वैसे बिल्डिंग मटेरियल को कहते हैं, पर यहाँ पे आएगा कि वो जो उसका रह जाता है सिल्ट वगैरह रेत वगैरह जो उसके पड़ी होती है ब्रुक के आसपास, मीन्स उसके साथ जो आती है और वहाँ इकट्ठी हो जाती है, सैंड बैंक बन जाता है वहाँ पे, तो वो धीरे धीरे गुजरता है वहाँ से। और आई लॉइटर अराउंड माई क्रेसिस, क्रेसिस होता है वाटर प्लांट है, ये है एक हर्ब जो सैलेड के लिए यूज़ करते हैं वहाँ के लोग, तो वो वहाँ से उनके राउंड राउंड घूमता है, लॉइटर मीन्स राउंड राउंड घूमना, तो वहाँ से गुजरता है झरना ब्रुक। एंड आउट अगेन आई कर्व एंड फ्लो टू ज्वाइन द ब्रिमिंग रिवर, फॉर men may come and men may go but I go on forever. Once again the brook continues its winding journey to merge with the big river. तो क्या है इसमें फिर से वो बताता है हमें कि मैं अपनी जर्नी कंटिन्यू रखता हूँ, मैं चलता रहता हूँ टू मर्ज विद द बिग रिवर, क्योंकि किससे मिलना चाहता है, ब्रिमिंग ओवरफ्लोइंग रिवर जो है उससे वो मिलना चाहता है, दैट इज़ वाई इट कंटिन्यूज टू फ्लो। तो ये चलता रहता है झरना, फॉर मैन में कम एंड मैन में गो बट आई गो ऑन फॉर एवर। द brook reminds listeners that although individual humans are born and die, the brook is eternal. क्या कहता है वो फिर से कि चाहे इंसान जो है वो जन्म लेता है मरता है, पर ब्रुक इज मतलब इंसान इज इमॉर्टल एंड ब्रुक इज इमॉर्टल, कि इंसान जो है वो मॉर्टल है, वो मर जाता है, पर ब्रुक जो है दैट इज इमॉर्टल, दैट नेवर डाइज, इट कंटिन्यूज टू फ्लो, कंटिन्यू चलता रहता है। This is all about our poem and thanks for watching the video and do subscribe my channel.